नमस्कार, आप देख रहे हैं आलोक न्यूज़। मैं हूं आपके साथ हर्षिता। बारिश के बाद जिला गोरेला पेंड्रा मरवाई में सर्पदंश की बढ़ रही घटनाएं। पेंड्रा थाना अंतर्गत क्षेत्र में एक ही दिन में सर्पदंश से मौत के 2 मामले सामने आए। पहले मामले में घगरा निवासी 38 वर्षीय युवक राजकुमार को रात में सांप ने काट लिया, जिसके अस्पताल ले जाने के पूर्व ही मौत हो गई। तो दूसरे मामले में दौंजरा के जंगल गए युवक को सांप ने काट लिया। परिजनों ने सर्प काटने के बाद युवक जिला अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया, जहां इलाज के दौरान युवक की मौत हो गई।